दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि सेहत के लिए क्या क्या ज़रूरी चीज़ है? पहले नंबर सेहत के लिए ऑक्सीजन। ऑक्सीजन बहुत ज़रूरी है दोस्तों। वॉकिंग, जब आप सुबह उठते हैं, मॉर्निंग में उठते हैं तो वॉकिंग बहुत ज़रूरी है। वॉकिंग करने से पूरे शरीर का ब्लड का सर्कुलेशन बना रहता है और माइंड फ्रेश रहता है। अगर वही आप 8-9 बजे तक सो के उठेंगे, मूड अपसेट रहेगा, डिस्प्रेशन जैसा लगेगा, सुस्तीपन रहेगा। इसलिए मॉर्निंग में उठकर टहलना चाहिए। मैं डेली उठकर टहलता हूँ। सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। दोस्तों, आप लोग भी टहला कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। अपना ख्याल रखिएगा। कमेंट में बताइएगा ये रील कहाँ से देख रहे हैं और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा।